CHSL 2020 टाइपिंग के स्टूडेंट का राधा कृष्णा स्वागत करता है। और आज मैं आपके एग्जामिनेशन हॉल के लिए कुछ सावधानियां बरतने के लिए बताऊंगा और आपको क्या करना है कि आपका टाइपिंग एग्जाम वहां पे पास हो, उसके लिए मैं डिस्कस करूंगा। और ये जो मेरा है ये आपका सबसे लास्ट वीडियो है फॉर आपके टाइपिंग टेस्ट के लिए। तो सबसे पहले तो मैं क्लियर करूं कि ये जो मैं आपको दिखा रहा हूँ सारे पॉइंट्स, इसको आपको एकदम गौर से समझना है। पहला कि आपको सेंटर जो है 1 घंटे बिफोर पहुंचना, जो आपका रिपोर्टिंग टाइम है कम से कम उससे 1 घंटे बिफोर पहुंच जाना, ठीक है। क्योंकि अभी बरसात का समय है, बारिश का है, कहीं भी प्रॉब्लम हो सकती है, इसलिए सेंटर पर 1 घंटे बिफोर पहुंचना। ओके। एडमिट कार्ड आपके पास होना चाहिए, 2 फोटो जरूर रखना। कोविड का अगर डिक्लेरेशन फॉर्म आपके नोटिफिकेशन में एडमिट कार्ड में दिया है तो उसे भी आपको रखना है। आईडी प्रूफ में आपको रखना है आधार कार्ड और पैन कार्ड, ठीक है। आधार कार्ड और पैन कार्ड, और आईडी प्रूफ ऐसा होना चाहिए कि जो आपका एडमिट कार्ड में डेट ऑफ बर्थ है वो आधार कार्ड या पैन कार्ड से मैच करे, ऐसा डिफरेंस नहीं होना चाहिए, ये एकदम इंपॉर्टेंट है। आईडी प्रूफ ऐसा लेना है जिसमें कि आपके आधार कार्ड से डेट ऑफ बर्थ मैच करना चाहिए। प्लस क्या, जब आप एग्जामिनेशन हॉल में जाओगे तो वहाँ पे आपका सिग्नेचर और थंब वेरिफिकेशन भी होगा। तो आपका थंब वेरिफिकेशन और सिग्नेचर इंपॉर्टेंट है, अगर वो होगा तभी आपको एंट्री करने के लिए दिया जाएगा, अदरवाइज आपको प्रॉब्लम होगी, ठीक है। उसके बाद जब आप वहाँ पे एंट्री करने के लिए जाओगे हॉल के अंदर, तो अगर जो वहाँ पे इन्विजिलेटर होंगे या अगर कोई एसएससी की टीम होगा, उनको कुछ कन्फ्यूजन होगा या आपका कुछ फोटो मैच नहीं कर रहा है या डॉक्यूमेंटेशन में कुछ प्रॉब्लम है, तो वो आपसे कुछ बात करेंगे और हो सकता है वो एसएससी टियर 1 का जो डॉक्यूमेंट होता है उसे वो यूज करेंगे, उनके पास होता है, जिससे वो आपका कुछ क्वेरी मैच कराएंगे। अगर वो मैच करेगा तो वो आपको एंड करेंगे, ठीक है, नहीं तो वो प्रॉब्लम आपको होगा। उसके बाद जब आपका सारा वेरिफिकेशन का प्रोसेस ओके हो जाएगा तब आपको सिस्टम अलॉट होगा। सिस्टम जब अलॉट होगा तो सिस्टम अलॉट होने के बाद आपको वहां पर जब तक टाइमिंग स्टार्ट का प्रोसेस नहीं होता है टेस्ट का, तब तक आपका स्क्रीन पे कुछ भी आएगा नहीं। आप उस दौरान कीबोर्ड से भले ही अपने कीबोर्ड को चेक कर सकते हैं, सारे की को दबाकर कि आपका की कैसा है, कैसा प्रेस हो रहा है, ये सारा आप चेक कर सकते हैं, ठीक है। कुछ भी स्टार्ट नहीं होने के पहले, टेस्ट नहीं होने के पहले ये सारा काम आप कर सकते हैं, ठीक है। उसके बाद है कि जब आपका सारा चीज ओके हो जाएगा तो डेमो टेस्ट आपको प्रोवाइड कराया जाएगा। डेमो टेस्ट जो है वो 10 मिनट का होगा। डेमो टेस्ट के दौरान मैं 2 कमेंट ये क्लियर करना चाहता हूं कि जो हमने रिजल्ट बनाया था, जिसमें जिस स्टूडेंट को मैं एसएससी पास बोलता था उनके लिए अलग रूल, और जो एसएससी मोड ट्राई वाले थे उनके लिए अलग रूल मैं बताता हूँ। डेमो टेस्ट के दौरान एसएससी पास वाले जितने भी स्टूडेंट हमारे थे, जो भी स्टूडेंट का हमेशा एसएससी पास आता था, वो डेमो पैसेज का पूरा मैटर मारेंगे। पूरा मैटर मारने से क्या होगा कि आपका जो पैसेज वहां पे प्रोवाइड कराया गया है वो आप पूरा कर ले रहे हैं कि नहीं, उससे क्या आपको आइडिया मिलेगा कि नहीं 1750 जो स्टॉक्स है वो मेरा कवर हो रहा है, ठीक है। ये एसएससी पास वालों के लिए। एसएससी मोड ट्राई वाले जो स्टूडेंट हैं उनको क्या है कि सबसे पहले ये समझना है कि हमारा कीबोर्ड ओके है कि नहीं। उसके बाद क्या करना है कि आप पैसेज का कुछ पार्ट को टाइप कीजिए ताकि आपको रेडी होना है वहां पे, क्योंकि आपके पास बहुत ज्यादा नर्वसनेस होगा। उस नर्वसनेस को क्लियर करने के लिए एसएससी मोड ट्राई स्टूडेंट पैसेज का कुछ पार्ट को टाइप करेंगे और उसके बाद द क्यू ग्राउंड फोर्स का सेंटेंस भी वहां पर दोहराएंगे, ताकि डेमो पैसेज में कोई भी दिक्कत नहीं है, आप कुछ भी टाइप कर सकते हैं, ठीक है। वो जो 10 मिनट का है उसमें आप कुछ भी कर सकते हैं। उसके बाद अंतिम का 2-3 मिनट जो है डेमो के दौरान में आप कीबोर्ड को बढ़िया से चेक कर लीजिएगा, ये बहुत जरूरी है मोड ट्राई वालों के लिए, ठीक है। एसएससी पास आप पूरा पैसेज मारिएगा, एसएससी मोड ट्राई मैंने आपको क्लियर कर दिया, इसको एकदम ध्यान रखना है। उसके बाद क्या है कि डेमो टेस्ट के दौरान आप अगर थोड़ा सा देख लेंगे कि आपका कीबोर्ड वगैरह जो है ना वो बाहर से भी कभी कभी सीपीयू के यूएसबी पे लगा देते हैं, तो इसको ध्यान देना है कि वैसा नहीं हो। अगर वैसा है तो डेमो के पहले ही आप इन्विजिलेटर को बोल के बताएंगे कि सर ये जो कीबोर्ड बाहर लगा हुआ है इसको थोड़ा सा अंदर साइड से पीछे तरफ से कर दीजिए, क्योंकि मुझे टाइपिंग देने के दौरान दिक्कत होगी। तो वो क्या है, वो चीज पहले ही अरेंज हो जाएगा तो आपके लिए अच्छा होगा। ये एकदम ध्यान देना, ये एक स्टूडेंट का हकीकत है जिसने ऐसा फील किया एग्जाम हॉल के अंदर। उसका नाम है चीकू राज, वो गया का है और जिसने की एग्जाम दिया और उसने अपना जो मुझे फीलिंग्स बताया वो एज ए स्टूडेंट, उसकी आवाज को मैं इस वीडियो में लाऊंगा और आपको सुनाऊंगा कि उसका क्या फीलिंग्स है एग्जामिनेशन हॉल के अंदर। उस फीलिंग्स को आप समझिए, क्योंकि देखिए ये जरूरी नहीं कि हमारी आवाज की क्वालिटी बहुत अच्छी मिले, हो सकता है चीकू का आवाज की क्वालिटी बहुत अच्छी है, ऐसा नहीं है, क्योंकि हम लोग बहुत हाई प्रोफाइल ब्रांड नहीं है, हम बहुत नॉर्मल हैं और मेरा बहुत नॉर्मल ही सारा चीज है, मैं उतना हाई नहीं हूं, पर मेरा जो अंदर का जो मनोबल है वो बहुत हाई है आप लोगों के लिए, ताकि आपका टाइपिंग अच्छा जाए। मैं हाई प्रोफाइल में नहीं हूं, पर मेरा अंदर का मनोबल
जो आप भी फील किए होंगे इतने दिनों में टेस्ट देने के दौरान, कि मैं चाहता हूं कि जो मुझसे जुड़े हैं उनका एग्जाम पास हो, और उसके लिए मुझे जो भी करना होगा वो मैं करूंगा। मैंने 2015 का स्टूडेंट का भी आपको डेमो दिया, जो हमारे पास 30 का स्पीड करता था, वो टाइपिंग पास किया। तो आप क्यों नहीं कर सकते हैं? जितना भी मोटा स्टूडेंट है, पूरा ताकत लगा देना। और इस वीडियो के लास्ट में उस स्टूडेंट का आवाज सुनाऊंगा जो एग्जामिनेशन हॉल के अंदर था और उसने अपनी फीलिंग्स को बताया। आप उसको गौर से सुनिएगा, हो सकता है आवाज की क्लैरिटी उतना नहीं मिले, थोड़ा सा ध्यान से सुनेंगे तो हो सकता है उसकी सारी बात आपको समझ में आए। ठीक है, वो इतना नर्वस था कि वो एग्जामिनेशन के बाद भी मुझे बहुत फोन किया, क्या होगा सर क्या होगा, पर उसका रिजल्ट मुझे पता था क्योंकि वो मेरे पास हमेशा अच्छा परफॉर्म करता था और फाइनली उसका सिलेक्शन हुआ। तो आज उसकी बात भी आप सुनिएगा और ध्यान से देखिएगा। ठीक है, प्लस मैं जो और इम्पोर्टेंट बात है बैक स्पेस की, कि बैक स्पेस आपका अनलिमिटेड है। बैक स्पेस में कोई टेंशन मत लेना कि वो बॉन्ड मतलब कि उसका बॉन्ड लगा हुआ कि कम यूज होगा, स्पेस लिमिटेड है। आप एक चीज ध्यान देना कि जब आपका पूरा पैसे समाप्त हो जाए तो आप ये देख के करना कि फुल स्टॉप जहां पे सबसे लास्ट होता है वहां के बाद स्पेस पड़ रहा है कि नहीं। अगर स्पेस पड़ रहा है तो आपका क्या है कि ऊपर में कहीं वर्ड छूटा हुआ है। अगर स्पेस नहीं पड़ रहा है और कैरेक्टर्स टाइप हो रहे हैं साथ में सटे हुए, तो क्लियर है कि आपका पूरा पैसेज हो गया। ये एक एकदम इंपॉर्टेंट पॉइंट है, सुन लो फिर से, कि अगर पैसेज पूरा टाइप करने के बाद जब हमारा लास्ट का फुल स्टॉप दबता है सबसे लास्ट में, और अगर वहां पे स्पेस एक दो भी पढ़ रहे हैं, तो इतना समझ लेना कि हमारा ऊपर में वर्ड कहीं छूटा हुआ है और उस दौरान आपको उसको सही करना होगा तुरंत जाकर। ठीक है, अगर स्पेस नहीं पड़ रहा है तो एकदम क्लियर हो गया कि हमारा पूरा पैसेज टाइप हो चुका है, एकदम ध्यान देना है। ठीक है, उसके बाद जो एक और इम्पॉर्टेंट बात है कि आपको एक्चुअल टेस्ट में जो भी आप टाइप कर रहे हैं साथ के साथ सुधारना, क्योंकि बाद में समय नहीं मिलेगा और बाद में हो सकता है कि अच्छे पास जो टाइपिंग करते थे हमारे यहाँ उनको टाइम मिल जाए, पर मोर ट्राई वाले स्टूडेंट को ऐसा नहीं मिलेगा। तो प्रयास ये करना है कि आप साथ में सुधारते जाएंगे, साथ में सुधारने से आपका परफॉर्मेंस अच्छा जाएगा। और 7% जो अनरिजर्व है उनको तो क्लियर है कि उनको 7% माफ होगा। तो आप इतना भी कर सकते हैं कि 7% एरर कम करके भी अगर आप 100% एक्यूरेसी देंगे तब भी आप पास कर जाओगे। 7% कम यानी कि 93% भी आपका वहां पे कवर करेंगे, जो कि 100% सही हो आपका टाइप्ड किए वर्ड में, तो आपका रिजल्ट ओके है। और जो एसएससी पास हमारे यहाँ हमेशा आते थे उनका तो खैर बोलना ही नहीं है। तो क्या है कि आपको अच्छे से करना है। प्लस क्या है, जिनका हाई स्पीड हमारे पास था, मैं उनको अभी भी एक चेतावनी दे रहा हूं कि आप एग्जामिनेशन हॉल में तेज मारने का प्रयास मत करना, क्योंकि ये मौका बहुत मुश्किल से मिला है। और ऐसा मारना कि आपका बढ़िया से बढ़िया जाए। ठीक है, जो मोर ट्राई स्टूडेंट है आपको तेज मारना होगा, क्योंकि आपके पास समय नहीं मिलेगा, आपको पूरा टाइम लगाना होगा, पूरा ताकत लगाना होगा, तब जाके आपका ये एग्जाम होगा। इसलिए मैं आपको वो राहुल कृष्ण का आवाज फिर बताता हूं कि उसने वही काम किया था कि वो पूरा ताकत लगा के मारा था और उसका टाइपिंग हुआ था। ठीक है, तो इस तरह का और कोई डाउट नहीं है। जब आपका 10 मिनट का डेमो खत्म हो जाएगा, 3 मिनट का ब्रेक मिलेगा, उस दौरान आप कीबोर्ड में अगर कोई फॉल्ट है तो चेंज करवा सकते हैं। अदरवाइज आपको ऑटोमेटिक 10 मिनट के बाद आपका टेस्ट स्टार्ट हो जाएगा। टेस्ट जब आपका स्टार्ट होगा तो उस टेस्ट के एंड के बाद, तो मैंने क्लियर बता दिया फुल स्टॉप में स्पेस वगैरह का, उसके बाद आपको सेल्फ वेरिफिकेशन टेस्ट होगा। सेल्फ वेरिफिकेशन टेस्ट एकदम मस्ट है, उसको दीजिएगा जरूर। अदरवाइज अगर आप नहीं देते हैं तो आप एग्जाम के एब्सेंट घोषित होंगे। ठीक, उसके बाद एक पॉइंट और मैं बताने जा रहा हूं कि आप लोग यहां जो भी स्पीड मार रहे थे, जिनका अच्छा था उनके लिए बहुत बढ़िया है। जिनका मोर ट्राई था, ये गारंटी देता हूं कि अगर आप बढ़िया से मारोगे तो मेरे पास से जो आप स्टॉक अगर मार रहे थे यहां से 200 स्टॉक वहां बढ़ जाएगा, ये मेरा गारंटी है। जिनका भी यहाँ मोर ट्राई में 1500 1550 हो रहा था, वहां उनका 1600 1650 होगा। तो अपना पूरा ताकत लगा के मारना और उम्मीद है कि आपका टाइपिंग अच्छा होगा। ठीक है, इसमें कोई तरह का आपको दिक्कत नहीं होगा। अपना बढ़िया से देना और बेस्ट देना। और पैसेज का व्यू देखना, कैसा पैसेज का वहां व्यू है, उसके हिसाब से टैब और इंटर का यूज होगा। अगर पैसेज स्टार्टिंग में स्पेस है तो टैब चलेगा, नहीं है तो नॉर्मल। अगर पैराग्राफ टूटता है, इंटर देन टैब, फिर पूरा टाइप किए, फिर पैराग्राफ टूटा, इंटर देन टैब, फिर पैराग्राफ पूरा किए, लास्ट में फुल स्टॉप आएगा, वहां पर स्पेस को दबा के देख लेना है। स्पेस दब रहा है, ऊपर वर्ड छूटा है, नहीं दब रहा है, हमारा पूरा पैसेज टाइप हो गया। सेल्फ वेरिफिकेशन पक्का करना, उसमें कोई डाउट नहीं है। इस वीडियो के लास्ट में मैं उस स्टूडेंट का फीलिंग्स को ला रहा हूं जो एग्जाम दिया है, उसको गौर से सुनना। ठीक है, उसकी फीलिंग्स भी आपके लिए उतना ही इंपॉर्टेंट है जितना कि आप अपना टेस्ट दे रहे हैं, ताकि आपको वो एहसास हो जाए जो आपने आज तक नहीं किया, वो मैं यहां दे रहा हूं। सुनना जरूर, क्योंकि ये आपके लिए उतना ही इंपॉर्टेंट है जितना कि आप कल दे रहे हो। आपका वो फीलिंग्स जो आप कल फील करोगे वो मैं आपको आज फील करवा रहा हूं।
ताकि आपका अच्छा हो सके। मैं आपके अच्छे के लिए हर प्रयास करूंगा। तो आइए सुनते हैं उनकी बात को। हाँ, हेलो चीकू। हाँ नमस्ते सर। हाँ नमस्ते। कुछ क्वेरी है, थोड़ा सा बताना मुझे, ठीक है? जी जरूर सर। जैसे कि हम लोग जब सेंटर पे वहाँ पहुँचते हैं तो कितना मतलब की देर पहले पहुँच जाना चाहिए? सर मेरे अकॉर्डिंग सर जो आपका रिपोर्टिंग टाइम है ना सर स्टार्टिंग का जो आपका फर्स्ट आवर का उस टाइम पहुँच जाए, क्योंकि सेंटर से मिनिमम आपको 45 मिनट या 1 घंटा पहले पहुँच ही जाना चाहिए, क्योंकि सर अप्रॉक्स 1 आवर रखना चाहिए कि पहले पहुँच जाना चाहिए? हाँ सर, क्योंकि टाइपिंग एग्जाम आपका लास्ट एग्जाम है सर, क्योंकि इसमें आप मान लिए अभी बारिश का मौसम है सर, मतलब भगवान ना करे कल बारिश होने लगे तो कहीं सर आपका कोई भी आप एक्स्ट्रा टेंशन मत लीजिए दिमाग में। स्टूडेंट को मैं ये बताना चाह रहा हूँ, तो भी एक्स्ट्रा टेंशन ना लीजिए जिससे अगर आपका टाइपिंग में वो अफेक्ट करे, इसी कारण अपने टाइम से पहले पहुँच जाइए या फिर कोई टाइम दिया हुआ है। ठीक है। और आईडी प्रूफ में क्या क्या रख लेना चाहिए, ज़्यादा बेटर होगा? सर आईडी प्रूफ में बेसिकली सर मैं अपना एक्सपीरियंस शेयर कर रहा हूँ। जैसे मैंने आधार कार्ड और पैन कार्ड दोनों रख लिया था, लेकिन मैंने स्टार्टिंग में उनको आधार कार्ड ही शो किया था, लेकिन चूंकि सर अभी ये सबके साथ हुआ होगा मेरे ख्याल से मैक्सिमम केस में, तो सर क्योंकि आप पहले जो एग्जाम दिए ना सर उसमें और जो टाइपिंग एग्जाम है वो लोग ज़्यादा सजेस्ट करते हैं, क्योंकि टाइपिंग एग्जाम आपका ना लास्ट एग्जाम है, मतलब लास्ट स्टेज है। तो उनको डाउट क्या रहता है कि बहुत सारे मतलब आपका स्टूडेंट जाते हैं लेकिन उनसे टाइपिंग नहीं हो पाता है, तो वो क्या करते हैं इसके बस ज़्यादा सजेस्ट करते हैं। तो सर मेरे साथ क्या हुआ था कि मेरा आधार कार्ड में फोटो था, क्योंकि आधार कार्ड में फोटो था बहुत पुराना आता है, तो मेरा फोटो से वो लोग मतलब हमको डाउट करे थे बार बार, तो सब मैंने सब बता भी दिया, लेकिन मैंने क्या किया बैकअप के लिए पैन कार्ड लिया हुआ था पैकेट में, तो पैन कार्ड को दिया तो मुझे उससे 5 एंट्री मिल गई, उसमें हमको कोई दिक्कत नहीं हुआ। लेकिन इसी कारण मैं सबको कह रहा हूँ कि मिनिमम 2 आईडी प्रूफ रखिएगा, पैन कार्ड, वोटर आई डी कार्ड, ड्राइविंग लाइसेंस। ठीक है। उसके बाद जब हम लोग सेंटर में अंदर इन करेंगे तो वो क्या कुछ करवाते हैं वहाँ पे पहले क्या? यस सर, जैसे सेंटर में जैसे कि मैंने ऐसे आप इन करिएगा तो आपका तो वो बारकोड में जो आपका एडमिट कार्ड में जो बारकोड है उसको स्कैन करके आपको सिस्टम में लॉट कर देंगे वो लेके। मतलब सिस्टम आपका ये सॉरी रूम में लॉट कर देंगे आप कौन से रूम में है, ठीक है? और रूम में लॉट करने के पहले आपका एक वेरिफिकेशन टेस्ट होता है लेके, मतलब मिनी टेस्ट करते हैं आपका लेके। तो उस टेस्ट के दौरान आपका जो बायोमेट्रिक लेते हैं साइन और आपका फोटो जो लेते हैं वो लेंगे ही, लेकिन आपका जो देखिएगा आपका जो प्रिंट का फोटो है ना आपका, उससे मतलब आपका जो लाइव में है तो उससे वेरिफिकेशन ना करके वो आपका टायर 1 के फोटो से वेरिफिकेशन करेंगे। आपसे अगर आप चूंकि एक इसी तरह से एक सस्पेक्शन टीम आता है, टीम भी रहता है उनका फाइनल रहता है, क्योंकि मुझे जान लगा पिछला बार हर एग्जाम में रहता है, ताकि मैंने लास्ट टाइम उनसे पूछा भी था लोग बारे में कि कौन बताया गया था, वो टीम पकड़ते हैं, चेक करते हैं कि जैसे का स्टूडेंट इंजीनियरिंग में फेल जाना ले, तो वो क्या करेंगे आपसे क्रॉस क्वेश्चन पूछेंगे कुछ, जैसे आपका नाम, फादर नेम, जैसे मेरे साल का याद है मेरे सामने का स्टूडेंट है तो उसका चूंकि फोटो नहीं मिल रहा था तो उसका क्रॉस क्वेश्चन बहुत सारा पूछ रहे थे, जैसे रैंडम कुछ भी क्वेश्चन पूछ रहे हैं कि आप 10th का पास किए, तो आपको हवाला नहीं है, रुकना नहीं है, क्योंकि आप अगर रुके ना मतलब यानी कि आपने जमीन है तो आपको ग्रेजुएट कर दिया, मैं 2016 में 10th पास किया था, आपसे पूछेंगे कौन सा आपके 10th स्कूल का नाम क्या है, आपको प्रिंसिपल कौन है, तो आपको रैंडम क्रॉस क्वेश्चन पूछेंगे, लेकिन आपको फंसना नहीं है। अगर आप फंस गए तो यानी कि उनके नजर में आप आ रहे हैं लेके, मतलब आप अगर सिक्योरिटी है ना सर, तो सिक्योरिटी है तो फिर आपको बताने में क्या दिक्कत है, कोई दिक्कत नहीं है सर। लेकिन तो वो सर मेनली आपको ना आपके जेन्युइनिटी को चेक करते हैं कि आप जेन्युइन बंदा है नहीं सर, क्योंकि यहाँ पे आपकी टाइपिंग हुआ ना सर, मेरा ही टाइपिंग में हम याद है सर 39 स्टूडेंट मार्क्स नहीं किया टाइपिंग सुना था 99 स्टूडेंट का, 20 स्टूडेंट सर ऑलमोस्ट एक पकड़े गए थे, मतलब जो जिनका फोटो नहीं मिला ही नहीं मिला, यानी कि मतलब बहुत फेल। चलिए ठीक है। अच्छा, मतलब कि वेरिफिकेशन करने के बाद वो सिस्टम लॉट कर देते हैं? हाँ सर, वेरिफिकेशन करने के बाद सिस्टम लॉट कर देंगे, और वो लोग जब सिस्टम लॉट कर देंगे तो आपसे कहेंगे कि आप लोग अपने सिस्टम पे बैठ जाइए। तो सर मैंने जैसे क्या किया था इस सिस्टम लॉट के दौरान कि जैसे आप सिस्टम आपको मिल गया तो मिल गया तो उसमें जो सर पहले भी आप लोगों को बताया होंगे कि आपका जो स्पीड बूस्टर है ना, स्पीड लॉन्च फॉर जंप सुपरनोवा लेजी डॉग, उसको क्या करेंगे आप लोग, मतलब चूंकि मैनुअल चूंकि अभी तो आपका डिस्प्ले उसमें है वो नहीं रहा उसमें, तो आप मैनुअली टाइप कर सकते हो, उसमें कोई दिक्कत नहीं है। अच्छा, तो आप वर्ड खोल के चेक कर सकते हैं? हाँ सर, ये जैसे आप हम सिस्टम में बैठे हैं तो क्योंकि मैं एक्चुअल टाइपिंग मान ली कि 9 बजे से थी है लेके, तो उसके बाद उसी बात का मतलब ये एक्चुअल टाइपिंग शुरू होगा ना, आप मैनुअली टाइप करिए वहाँ कोई दिक्कत है, वहाँ कुछ दिखाएगा नहीं, क्योंकि आपका सिस्टम ऑलरेडी अभी मतलब MS Excel जो आपका क्या था टाइपिंग सॉफ्टवेयर है वो अभी एक्टिव नहीं किया गया। तो आप मैनुअली सब कुछ प्रेस कर सकते हो वहाँ पे। तो मैंने अपने टाइपिंग जान चुकी सर, आप जानते हैं हम लोग टाइपिंग छंड के दौरान दिया था, उसमें हाथ की सॉफ्टवेयर आता है लेके तो सर मैंने क्या किया था कि वही जब ब्राउन हो जब टेक्नोलॉजी डॉग उसको बार फिर मतलब 3-4-5 बार प्रैक्टिस करा था। क्या होगा कि कोई सॉफ्टवेयर विनवर्ड खोल के ऐसी कीवर्ड प्रैक्टिस किया, ऐसा ही मैनुअली आप कर सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है उससे, वो आपका स्क्रीन पे डिस्प्ले नहीं होगा, क्योंकि आपका नॉर्मल विंडो खाली खुला रहेगा और स्क्रीन पे डिस्प्ले नहीं होगा। अच्छा, मतलब सिर्फ कीबोर्ड को हम चेक कर लेंगे ऐसी दबा के? हाँ सर, लेकिन उसको कोई दिक्कत नहीं है। हाँ सर, जिसे इससे हमको क्या बना कि कीबोर्ड का मेरा एक्चुअल इंटरफेस है ना, उससे हमको उसका हमको आइडिया लग जाएगा उसमें आती। तो मैंने को मतलब टाइप किया तो इससे हमको क्या हुआ कि मतलब थोड़ा फ्लेक्सिबल हो गया, हमको ये पता चलेगा कौन सा की मेरा हार्ड प्रेस हो रहा है, कौन सा की मेरा मतलब इजी प्रेस हो रहा है, लेकिन तो हमको कोई
दिक्कत नहीं हुआ था लेकिन। अच्छा अच्छा, तो मतलब वो जो हम दबाते हैं तो वो तो स्क्रीन पे दिखता नहीं है ना कि क्या नहीं आ सर, रहा है? वो तो नहीं, जैसे मान लीजिए सर कि आपके पास ये सिर्फ फीलिंग्स होगा। हाँ फीलिंग होगा। जैसे मान लीजिए स्टार्टिंग में घर पे हम लोग कोई कीबोर्ड रखा रहता है, उसको जरूर कनेक्ट करेंगे, लेकिन फिर भी आप दाब पे प्रेस कर सकते हैं कि कीबोर्ड सॉफ्ट है कि हार्ड है, कैसा फील रहा है। ठीक है, इससे क्या होगा ओके, आपका माइंड में स्टॉप बटन नहीं बनेगा, मतलब एग्जाम के दौरान ऐसा नहीं बटन बनेगा। हमने किया था सर, ठीक है ठीक है। और डेमो के दौरान जो वो पैसेज देते हैं उसको पूरा टाइप करना है कि कम भी करेंगे तो चलेगा? सर मेनली हमें कहते हैं डेमो आ जाए, आप उसको डेमो को देख लीजिए, ज़्यादा कोई दिक्कत नहीं है। लेकिन हम ये कहते हैं ऐसा, जैसे मैंने तो सर क्या किया था कि उसको मतलब इसलिए ऐसा थे, मतलब इससे टाइप किया था पूरा ऑलमोस्ट, क्योंकि सर क्योंकि ठंड के दौरान क्या है कि हम लोग जैसे टाइपिंग में आता तो क्योंकि एक दिन बाद टाइपिंग सर हम लोग को नहीं होता था तो उसमें, तो उसी कारण मैंने इसे टाइप किया ताकि डेमो के दौरान गलती होना सर वो एक्चुअल टाइपिंग के दौरान डेमो के दौरान नहीं ऑब्जर्व कर ले, मान लीजिए फंस रहे लेकिन फिर मान लीजिए भगवान अगर किसी डेमो का लाइन स्किप हो गया ना, तो वो बच्चा क्या करना, देखिए उसको रियल एक्चुअल टाइपिंग जब होगा ना, जो शुरू लाइन से कभी नहीं स्किप हो, क्योंकि वो बच्चा पहले से जब हो गया। तो ये कैसे पता चलेगा कि हम लाइन स्किप कर दिए डेमो के दौरान? सर हाँ सर वही बताना है, क्योंकि सर जैसे ही आपका टाइपिंग क्लोज होगा ना, तो आपका नंबर ऑफ ये जो आपका कितना नंबर का स्ट्रोक है ना वो शो करेगा आपका कितना स्ट्रोक किया होगा, तो आपको ऑलरेडी पता चल जाएगा इससे कि नहीं तो सर वो तो मान लीजिए बाद में शो करेगा। नहीं तो एक यहाँ पे ये भी बता सकते हैं कि आप इससे चेक कर सकते हैं सर, जैसे मैंने पिछला वर्ष किया था, मैंने क्या किया था, आप क्या है ना सर, जैसे मान लीजिए लास्ट मान लीजिए कि ब्लॉग पर जब वो लेजी डॉग है ना लास्ट में, आपका जानते हैं आपके सवाल वहाँ से लेगा ही नहीं। अगर आपके सवाल ले रहा है तो समझिए कहीं ना कहीं आप मतलब कितना खुश रहेगा, अगर मान लीजिए 10 लगेगा, समझिए कि आप मुश्किल से 4 से 5 वर्ष छोड़े होंगे लेके, तो उसी का आप चेक कर सकते हैं, आपको पता ही चल मतलब आपको पता लग जाएगा कि हमने लाइन स्किप किया है या फिर लाइन स्किप मेरा टाइप हो रहा है लेके इसका वो मतलब अगर ऐसे भी आप नॉर्मल टाइपिंग में भी कराते हो ना पैसे सब तो हमको यहाँ पे याद है पिछले बार हम लोग ऐसा कराया था, इस बात पर प्रैक्टिस नहीं किया उतना ना ही देखा आपका ऐसे करता है, लेकिन हमको ऐसा जेन्युइन 90% वही होगा सर, कुछ नहीं हुआ होगा लेकिन हाँ, तो उससे एक बेनिफिट क्या होगा सर, स्टूडेंट को मतलब कोई भी करनी होगा कोई डाउट होगा सर, तो नहीं कहते सर कि आपका स्टार्टिंग आया ट्रायल लिया था, जैसे मान लीजिए कॉलिंग अभी करता ना तो ट्रायल लिखता है, लेकिन बस ट्रायल पे आप ले सकते हैं आप, वो आपके बीच पे सर कोई क्वेश्चन करेगा जिसका जो करने का मेन मतलब उसका इंटेंशन है तो टाइप करेगा, नहीं तो कितना भी कोई दिक्कत नहीं होगा सर। अच्छा ठीक है। उसके बाद जो 3 मिनट का ब्रेक होता है तो उस ब्रेक के दौरान हम कीवर्ड वगैरह चेंज कर सकते हैं अगर मतलब यही हम इससे पहले थोड़ा सा पॉइंट बता चाहते हैं सर, आप लोग जो भी बैठेंगे ना टाइपिंग दौरान वो आप चेक कर लीजिए आपका जो टाइपिंग दौरान जो बैठ रहे हैं अपना वहाँ पे वायरिंग कैसे किया गया आपका कीबोर्ड का, ताकि सर मेरे केस में क्या होता ना कि वायरिंग मेरा कीबोर्ड कर जानते हैं सारी रूप से किया हुआ था, मेरा डायरेक्टली जो जैसे आपका सीपीयू है तो उसमें 2 यूएसबी केबल का 2 फंक्शन होता है, एक आपका स्टार्टिंग में होता है एक आपका एंडिंग में होता है, मतलब बैक में पीछे में, तो मेरा स्टार्टिंग में किया होता है, तो उससे क्या होगा कि मान लिया आप टाइप करें ना आपके हो सके वायर निकल जाए तो बीच में कोई सुनेगा नहीं आपको, इसी कारण पहले ही आपको ना तो मतलब आपका क्या कहते हैं उसका कीबोर्ड का लॉकर होता है सर जो बटन का वो खोल के चेक कर लीजिएगा सही काम कर रहा है काम वगैरह नहीं भी रहा है ना तो उसको बंद करके भी टाइप कर सकते, उससे कोई दिक्कत नहीं है। तो डेमो के दौरान क्या होता है ना, डेमो के दौरान आपको जो भी मतलब ऐसे होता है, एक सेकंड थोड़ा ये करते हैं हाँ सर, डेमो के दौरान जो होता है सर, डेमो के दौरान आपका जो 3 मिनट टाइपिंग करना है तो उसी के दौरान आपको ना सबसे पहले कीबोर्ड आप चेक कर लीजिएगा, और हमको हम प्लान पर चेक करते हैं सर ना, अगर जो नॉर्मल कीबोर्ड मिला है वहाँ से क्योंकि ट्यूशन सेंटर जहाँ लेते हैं कीबोर्ड तो 3 मिनट पर ना तभी चेंज करिए कीबोर्ड का, क्योंकि सर नया कीबोर्ड मिलना सर और उसके बाद फिर आपको प्रैक्टिस करना देखना आपका पर टाइम नहीं मिलेगा। हम ये कहते हैं सर अगर बहुत ज़्यादा मतलब कीबोर्ड मिस्टेक करना तभी चेंज कराइए, ऐसे करके सर ऐसे चेंज कराना आपको बहुत दिक्कत है। ठीक है। अच्छा उसके बाद जब हमारा एक्चुअल जो टेस्ट आता है उसका टाइम ऑटोमेटिक शुरू हो जाता है? हाँ सर, वो आपका जैसे देखिए सर ये चूँकि टोटल सिस्टम जनरेटेड रहता है आपका, मतलब वहाँ से लेके तो जैसे ही आपका ये डेमो होगा, डेमो के जस्ट ठीक है मेरे टाइम में तो 5 मिनट ब्रेक था, पता नहीं इस वजह से 3 मिनट ब्रेक आ दे रहा है, लेकिन 3 मिनट ब्रेक है। 3 मिनट ब्रेक के दौरान ही आप लोग से क्या करते हैं क्या मतलब हम ये कह सकते हैं ना सर कि सबसे पहले टाइपिंग मांगे तुरंत आप 3 मिनट थोड़ा सा पानी में पीजिए, इससे क्या होना सर माइंड भी आपका ना जैसे कि टेस्ट जाएगा टेस्ट क्या होता है, तो हम मैंने पानी किया था जैसे ही आया था ना वैसे ही मैं मतलब आप ये कह सकते हैं कि पलंग झटते ही आपको मतलब पता नहीं चलेगा 3 मिनट ब्रेक गया कहाँ, तुरंत आपका एक्चुअल टाइपिंग शुरू होगा और वो मेन पैसे शुरू होगा। जैसे ही आपका मेन पैसे शुरू होने के बाद ना एक जो भी बात मैं सबको बता देता हूँ, अगर कुछ ध्यान मत दीजिएगा कि यहाँ पे मेरे सेंटर में क्या होता है सर, एक स्टूडेंट था क्या करता मतलब वो मतलब क्या करे खाली नहीं होता है सर पता था वो खा के मतलब मार रहा था लेके, तो गाँव में टीचर को वहाँ डांट रहे थे, लेकिन हम ये कहते हैं ना सर कि सामने वाला बंदा आपको डिस्टर्ब करेगा कुछ भी करेगा ध्यान मत दीजिएगा, अपना पूरा मास्टर टॉप पे पूरा टाइपिंग में ध्यान दीजिएगा, क्योंकि जानते हैं हो सके उसका इंटेंशन आपको मतलब बिगाड़ने का नहीं है, फिर जानने का नहीं होगा, लेकिन कभी उससे क्या होता है माइंड आपका डिस्ट्रैक्ट हो जाता है लेके बहुत सारा तो टोटल फोकस अपना
है कि हाँ फोकस करना टाइपिंग पे, आसपास से जो स्टूडेंट बैठे हुए हैं उससे कोई मतलब नहीं रखा। हाँ डिस्टर्बेंस नहीं हो जाएगा। होगा कि हल्ला करेगा ये करेगा, मतलब वो फिर आप छोड़िएगा, सोचिएगा आपके पास 10 मिनट है, यही 10 मिनट में आपका पूरा जितना अभी तक पे किया ना है तो वही पे करके निकलेगा। ठीक। साथ में सर यही बता देता है कि टाइपिंग मारने के बाद ना आपको मन में भी कभी लगे, जैसे दिमाग में सर का एक बात याद रखिएगा, यहाँ तक पहुँचे, यहाँ तक प्रैक्टिस किया तो अल्टीमेटली पे करेगा। मेरे साथ यही हुआ था ना कि मैंने अपना डेमो 1 मिनट खत्म किया था, लेकिन एक्चुअल टाइपिंग विश्वास नहीं करेगा, मैंने घर पे कभी 2 मिनट में 2 मिनट ज़्यादा मतलब ये मैं टाइम बचा नहीं, लेकिन एक्चुअल टाइपिंग मेरा टाइपिंग 3 मिनट में क्लियर हो गया था। तो कहने का हम कहते ना कि आपका वो कहते नहीं होता हार्डवर्क जो होता है ना आपका उस तरफ पे करके आपके एग्जाम में बेस्ट बन गए, तो वही मेरे साथ हुआ था। लेकिन तो मैं ये कह रहा हूँ ना कि आप एक समझिए, आप बस अपने मैथ के साथ रखिएगा कि जितना मैंने अभी तक टाइपिंग टेस्ट किया है, तो खासकर ये लास्ट 1 महीना में फिर से जितना प्रैक्टिस कराया ना उतना कराया ना, हम गारंटी करते हैं कि जो बंदा का मतलब फिर से टेस्ट हम पास है ना सर, गारंटी करते हैं उसका टाइपिंग सर ना हो ऐसा हो नहीं सकता सर। लेकिन शायद ऐसा कुछ मतलब बैठा क्लास ना हो, लेकिन सर हो नहीं सकता, लेकिन गारंटी चीज़ें सक्सेस होगा सबको। ठीक है लेकिन और प्लस जब टाइपिंग एंड हो जाएगा हमारा तो वो 3 मिनट का कुछ सेल्फ वेरिफिकेशन टेस्ट करवाते हैं। हाँ सर, जैसे ही आपका टाइपिंग क्लास होगा ना तो उसी में आपका क्या होगा सर, जैसे उसी में आपको स्टॉक दिखाएगा कितना आप स्टॉक ये नंबर ऑफ स्टॉक टाइपिंग के बाद स्टॉक बता देगा। हाँ तो वहाँ स्टॉक लिखा रहेगा आपका, लिखा रहेगा एक कॉलम रहेगा आपका 2 बन के, फर्स्ट में आपका डेमो रहेगा, दूसरा में एक्चुअल। तो मेरे में सर 1752 था, डेमो का 154 था। तो वही आप देखिए मेनली सर स्टूडेंट हमें कहना है कि जो भी स्टूडेंट अगर देखिएगा और आपका अगर 17 से 50 बहुत सारा स्टूडेंट दोस्त था, 17-25 50 था, कोई टेंशन मत लीजिए, टाइपिंग सब क्लियर रहेगा, क्योंकि एसएससी का टाइपिंग अभी के मामले में काफ़ी ज़्यादा आसान कर दिया ऑनलाइन में लेके, तो कोई ना टेंशन लीजिए मत लीजिएगा आराम से। और एक बताओ सर बहुत सारा स्टूडेंट क्या कहते हैं कि वेरिफिकेशन होता है, लेकिन वो उसकी नहीं होता है सर कि ध्यान से देते नहीं है, लेकिन टेंशन में रहते लेके तो आप वेरिफिकेशन अगर नाम नहीं डालिएगा अपना ना, उसको आपको मजा नहीं डालना रहेगा, तो आपका फिर टाइपिंग आपका ये तो पेंडिंग कर देगा, यानी कि आप एसएससी के हिसाब से एब्सेंट हो गए टाइपिंग में, तो वो आप वेरिफिकेशन डालना मत भूलिएगा कहीं भी, वेरिफिकेशन डालना मस्ट है। हाँ तो वो मस्त है, वो मस्त मार के आपके आपका टाइपिंग सबमिट हो जाएगा सर, लेकिन बाकी ऐसा कोई दिक्कत नहीं है। लेकिन ठीक है हाँ सर, बाकी सर यही सुनकर सर बाकी सब स्टूडेंट को जितना भी आपके स्टूडेंट है सबको मेरे तरफ सर बहुत ऑल द बेस्ट सबको, और सबको अपना टाइपिंग बेस्ट करिए। और बस यही कहना चाहूँगा कि बस सर चीज़ का टैग याद रखिएगा, मेरे दिमाग में ऐसा घूमता है लेकिन आप टाइप आप ये, लेकिन हाँ वहाँ ऑटोमेटिक लेट सबमिट होगा, लेकिन याद रखिएगा लेकिन कि आप आपका ये बेस्ट है, वहाँ पर टेंशन मत लीजिएगा, लेकिन जो भी कोई भी टेंशन मत लीजिए, किसका कभी होगा। एक और बात है आपको लेकर सबको बताना चाह रहे हैं हम यही कि सर 100% कोई समाज को फायदा नहीं, जैसे मैंने 99.5 किया वो बेनिफिट नहीं सर, अल्टीमेटली है ना सर, मैं आपको वहाँ करना आपका बेस्ट देना है, आपको ये सोचना है हम लोग को 100% बेस्ट करना, आपको ये देखना है कि हमको बेस्ट करना है वहाँ हमको बेस्ट करना है, कोई टेंशन नहीं लेना है किसी का, क्योंकि सर अल्टीमेटली 90% वाले को भी वो भी स्टार्टिंग क्वालिफाई है, 93% वाले भी क्वालिफाई है और 100% भी है। अल्टीमेटली आप इसे सोचिए रखिएगा, आपको जितना पैसे दिया हमको अपना बेस्ट टाइप करना है, बाकी ऑल द बेस्ट सबको होगा ही सर, दिक्कत नहीं है। ठीक ओके, ठीक थैंक यू। ठीक है, धन्यवाद सर। ओके।